राम राम सभी भाइयों को। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दुर्गेश ऑटो पार्ट्स। आज हमारे पास एक्टिवा 125 BS6 आई थी, जिसमें क्या काम हुआ चलो आप लोग को दिखाते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये साउंड चेक कीजिए, इसमें काफ़ी गंदगी है और ये जो साउंड है वो मेन फ्रेम का साउंड है। बाकी खुलने के बाद समझ आएगा, ये साउंड चेक कर सकते हैं। काम होने के बाद आप साउंड एक बार चेक कीजिए, साउंड को सुन सकते हैं आप। प्रॉपर तरीके से क्लीन कर दिए सेंसर और इंजन को, साथ ही साथ क्लच का भी काम कर दिए। आप देख सकते हैं बॉडी फिट होने के बाद साउंड भी कम हो गया है और दब गया, मतलब आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि आपने वीडियो देखा, वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइए। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़। धन्यवाद।